ये भाई इसे कहते हैं बिरयानी। जी हाँ, और इसको जैसे मिक्स करोगे बढ़िया तरीके से तो सारा मसाला जो है ना वो एकदम बढ़िया हो जाएगा। और आप देख सकते हो दाने दाने कितने बढ़िया चावल लग रहे हैं, बढ़िया है ना। तो लीजिए जनाब, आज हम बना रहे हैं आपके लिए स्पेशल डिमांड पे घर वाली चिकन बिरयानी। जी हाँ, इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई ले ली बड़ी सी, क्योंकि 2 गिलास चावल की बना रहे हैं। और इसके अंदर डाला हमने सबसे पहले सरसों का तेल। अब इसको थोड़ा सा सड़ने दो ताकि धुआं निकले, नहीं तो कच्चेपन की स्मेल आएगी बड़ी ज्यादा। तो तेल गर्म हो चुका है और अब हम डालेंगे घर का बना अदरक लहसुन का पेस्ट। जब तक कि ये अच्छे से रोस्ट होता है, अब मैं दिखाता हूँ। 3 बारीक कटे हुए प्याज है, चिकन है वही 800 ग्राम वाला छोटा चिकन, टमाटो प्यूरी है 3 या 4 टमाटर की, और ये है राइस जिसको हम मसाला बनाने के बाद, चिकन बनाने के बाद थोड़ा सा 80% बॉईल करेंगे और फिर मिक्स करेंगे। अदरक लहसुन का रोल बड़ा अच्छा रहता है इसके अंदर, क्योंकि खुशबू का ही मेन, फ्लेवर का ही मेन गेम है। ये डल गया जी पूरा का पूरा प्याज। अब इसको करेंगे ट्रांसलूसेंट। जैसे ही नेक्स्ट स्टेप आता है मैं आपको दोबारा से दिखाता हूँ कि क्या करना है। तब तक इसको अच्छे से भून लेते हैं। और ये प्याज बिरयानी के हमारे होने वाले हैं, और थोड़ा देर और, क्योंकि मेन तो दिक्कत इसी में आती है प्याज को भूनने में बढ़िया। और धीमी आंच पे भूनते हैं भैया, क्योंकि नो कॉम्प्रोमाइज़ विथ क्वालिटी, खाने के मामले में नो कॉम्प्रोमाइज़। तो ये देखिए जनाब, प्याज बढ़िया तरीके से ब्राउन हो गया और अब बारी है इसके अंदर चिकन डालने की। वाह वाह, क्या बढ़िया लग रहा है। अभी तो बना नहीं है तो इतना बढ़िया लग रहा है। और अब बारी आ गई है इसके अंदर सारे के सारे मसाले डालने की। तो नमक डाल दिया। अब नमक इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिरयानी बना रहे हैं तो ज़्यादा कम अगर हो गया तो निकलेगा नहीं। हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, और डलेगा कायनात का चिकन मसाला। जी हाँ, ये वही कायनात मसाला है जो मैं भी यूज़ करता हूँ। ये देखिए कायनात, आधा पैकेट डाला है। पूरा पैकेट डाला, आधा पैकेट डाला, आधा पैकेट डाला ना, आधे का आधा। वाह भाई वाह। अब मेन काम शुरू हो गया, चिकन की सब्जी बनाना। ये देख रहे हो, इसमें अभी हमने टमाटर नहीं डाले हैं, अब डल रहे टमाटर। क्या बात है, अब पकेगी सब्जी तो अच्छी। बस अब तब तक पकाओ इसको जब तक कि चिकन भी 60-70% गल ना जाए और बढ़िया से एकदम फ्लेवर आ जाए। चावल डालने से पहले ना एक बार नमक चेक कर लेना आप, टेस्ट करके। और ये देखिए चावल को बस सिर्फ बॉईल करना है, तो हमने नमक डाल दिया इसके अंदर, तो चावल बॉईल होगा 80% सिर्फ। तो अब देखते हैं चिकन कितना पक गया। वाह वाह, चिकन को पकाना है अभी, और बस क्योंकि बस चिकन पकने वाला है, पूरा नहीं पकाना है, थोड़ा सा ही, मतलब 70% के करीब, 60-70%, क्योंकि बाकी ये दम पे पकेगा। राइस रख दिया उबलने के लिए,
80% पक जाएंगे तो सीधा ट्रांसफर हो जाएंगे चिकन के अंदर और फिर लगाएंगे उसको दम। अब वेट करते हैं थोड़ी देर। तो ये देखो चावल पूरे 80% हमारे मतलब गल चुके हैं और हमने इसको छन्नी में छान लिया क्योंकि पानी नहीं चाहिए हमारे को, सिर्फ चावल चाहिए। और ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए डाल रहे हैं हम केवड़ा। जी हाँ, ये बहुत ज़रूरी है बिरयानी के अंदर। तो अगर आपको फ्रेगरेंस चाहिए ना बढ़िया सी, तो ये डालना बहुत ज़रूरी है। 2 ढक्कन डाला हमने, आधा आधा। और अब डालेंगे इसको मिक्स करके राइस, और राइस रहे हमारी ये बढ़िया 80 to 90% गल चुके हैं। ये डल गए जी राइस, सारे के सारे राइस बिरयानी बनाने के लिए। क्या बात है। अब इसको हिलाना नहीं है क्योंकि हम इसको लगेगा दम, तो इसलिए फैला दो इसको अच्छे से, बढ़िया तरीके से फैला दो। वाह वाह। ये डल गया है कड़ी पत्ता। अब बस इसको ढक देंगे कितनी देर के लिए, कम से कम 10 मिनट के लिए इसको ढक देंगे। तो ये लीजिए जनाब, वाओ, घर की बनी बिरयानी। अब इसको मेन है, इसका कढ़ाई पकड़ लो, मेन है इसका मिक्स करने का। ये देखो, ये भाई इसे कहते हैं बिरयानी। जी हाँ, और इसको जैसे मिक्स करोगे बढ़िया तरीके से तो सारा मसाला जो है ना वो एकदम बढ़िया हो जाएगा। और आप देख सकते हो दाने दाने कितने बढ़िया चावल लग रहे हैं, बढ़िया है ना। अब इसको थोड़ा सा डालते हैं प्लेट में। मैं इसको एंजॉय कर रहा हूँ, आप जल्दी से एंजॉय करो और मुझे बताना कि आपको कैसी लगी चिकन बिरयानी घर वाली। तो वीडियो को शेयर करो उसके साथ जिसको बिरयानी बहुत पसंद है और घर की बनाई हुई। तो बिल्कुल ये लास्ट लोगों को एकदम टेम्पटिंग चीज़ दिखनी चाहिए। ये देखो, बाय बाय।